क्या आप सर्दियों का नाम सुनते ही जो है वो छींकना शुरू कर देते हैं और आपको फ्लू हो जाता है? तो इसका हल क्या हो सकता है? अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़ैनब गुंदल और आज हम बात करेंगे सर्दियों में सबसे ज़्यादा जो हम लोगों को तंग करती है चीज़ वो ये होती है कि सर्दी लगती है, साथ ही हमें फीवर होता है, नज़ला ज़ुकाम बहुत कॉमन होना शुरू हो जाता है और जिसकी वजह से अक्सर लोगों की चेस्ट जो है वो बहुत हैवी होती है, सांस लेने में बहुत ज़्यादा मुश्किलात जो हैं वो दरपेश आती हैं। इसका हल क्या है? चिल्तन प्योर ने आपके लिए जो है वो कफ बाम बनाई है, जिसको आप एक हैवी लेयर, अगर आपका गला ख़राब है तो अपने गले पे अप्लाई करके थोड़ी देर छोड़ दें तो आपको बहुत ज़्यादा आराम, हीट और गर्मी महसूस होगी, जिससे आपका जो गला है वो ठीक होना शुरू हो जाएगा। और अगर आपको चेस्ट पे बहुत ज़्यादा सर्दी लगती है, आपको बुखार होता है, तो आप इसको अपनी चेस्ट पे एक हैवी लेयर अप्लाई कर सकते हैं, जो कि आपको बहुत एक सूदिंग इफेक्ट देगा और जो ठंड आपकी बॉडी में गई हुई थी, जिसकी वजह से आपकी रिब्स में दर्द हो रही थी, आपको फ्लू हो रहा था, बहुत बार बार छींकें आ रही थी, वो मसला भी आपका हल हो जाएगा। हम लोग ऐसी बाम्स इस्तेमाल करते तो हैं, लेकिन हमें ये नहीं पता होता कि उसका एक सीक्रेट भी होता है कि आप उससे जल्दी आराम कैसे ले सकते हो। आपने अपने नेक पे लगाया, अपनी चेस्ट पे लगाया, अपनी बैक पे रब की, वेल एंड गुड, बॉडी में हीट आई, बॉडी ठीक होना शुरू हुई, लेकिन आपका जो नज़ला होता है वो फिर भी उससे बेहतर नहीं हो रहा होता। आप जब भी बाम लगाएं अपनी नाक के नॉस्ट्रल्स जो हैं इस जगह पे भी ज़रूर लगाया करें, ताकि जो हीट है वो पूरे आपके नेज़ल सिस्टम में जाए, जो भी आपका ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स आ रही हैं उन पूरे को अटैक करे और बहुत जल्दी आपको आराम दे। तो सर्दियाँ आने से पहले ही इसका इस्तेमाल जो है वो आप शॉप करके अपने पास रख लें, ताकि जब भी कभी आपको नोज़ में इरिटेशन हो या सर्दी लगना शुरू हो, आप इसको अप्लाई करें और बीमार होने से बच सकें। थैंक यू सो मच।